अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो चलिए आज के व्लॉग को करते हैं शुरू। माशाल्लाह मौसम काफ़ी प्यारा है और आज हम जा रहे हैं दरिया झेलम की तरफ, उधर थोड़ा सा इंजॉय करने। तो चलिए शुरू करते हैं व्लॉग को। You got it going on, I'll be there in a heartbeat. Tell me your favorite song, I'll put it on repeat. I could wait for you forever, through the storms or any weather. Yeah, you're like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah, I got love line. And ooh yeah, got my heart out, and it's covered in gold. दरिया झेलम पर हम पहुंच गए हैं और जो सा पानी है ना वो किनारे के ऊपर वाली तह के बिल्कुल साथ लगा हुआ है और माशाल्लाह सीन काफ़ी प्यारा है, बहुत ही अच्छा सीन है। इधर फ़ोटोशूट भी हो रहा है।
फोटो शूट हो रहा है, भाई लोग फोटो शूट कर रहे हैं। से हाय। अगर आपको आज का ब्लॉग पसंद आए हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। I got love blind and ooh yeah, got my heart out and it's covered